लेंगे तो आप खो जाएंगे और अपनी बाहें फैलाकर वो आपको बुला रही है. लेकिन याद रखिए, एक बार आप उसके नशे में खो गए तो यू कम आउट एट योर ओन रिस्क. और उसके खूबसूरत मैसेंजर्स जिसमें डाकिनी के कई सारे राज हैं, यानी कि ये ब्यूटिफुल चमगादड़ बड़ी लंबी उड़ान तय करके आए हैं खास आपका स्वागत करने के लिए. लंबी उड़ान से याद आया, लंबी उड़ान तो हमारी शिमारू फैमिली ने ली है एज द शिमारू ब्रॉडकास्टिंग नेट. व्हाट अ विजनरी. हेलो, थैंक यू. अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. आई एम सॉरी फॉर अ लिटिल बिट ऑफ अ डिले. आई थिंक थोड़ा सा बॉम्बे का ट्रैफिक में हो ही जाता है, मुंबई के ट्रैफिक में. फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी वेरी वार्म वेलकम टू ऑल आवर फ्रेंड्स फ्रॉम द मीडिया एंड द प्रेस फॉर दिस इवेंट, जो कि एक बहुत ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है एंड वी विल टॉक अबाउट इट एज वी गो अलॉन्ग. लेकिन बिफोर वी स्टार्ट, आई थिंक ये इवेंट हमारे लिए दो चीज़ के लिए इम्पॉर्टेंट है. एक तो जो शो लॉन्च हो रहा है, बट और भी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एज वी आर स्पीकिंग वी आर सेलिब्रेटिंग द 60th ईयर ऑफ शिमारू इन इंडिया. सो वी आर 60 ईयर्स यंग एज वी आर स्पीकिंग राइट नाउ. तो आई थिंक ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक इवेंट है कि हमारा शिमारू उमंग चैनल का सेकेंड ओरिजिनल हिंदी GEC शो आज हम लॉन्च करने के लिए आए हैं. So we are all very, very excited about it. Not just about the show, but also the fact that it is coming from the same Rashmi Sharma Productions, which has done a fantastic job with us in the first show that we have launched, Kismat Ki Lakeeron Se, jo ki bahut hi achha successful show raha. So thank you, ma'am, for the show. And I hope and pray that the next show, jo ye Dakini wala show hai, ye bhi utna hi achha hamare liye karega. So thank you all for coming here, and I hope you enjoy the proceedings as we go along. Have a good evening and have a good time with all of us. Thank you very much. Thank you, ladies and gentlemen. Let's hear it for Orgo Chakraborty. Wow, what a milestone celebration. 60 years and bura maan jayenge hamare chamgadad. Over to you, Sandeep. Thank you. A small correction, not CEO, COO Broadcasting. I'm so sorry, it is COO. I got a little scared of this one and that came out wrong. COO not Broadcast Business, Shimaru Entertainment. I beg your pardon. Thank you so much. Thank you everyone for being here. It's been third time or fourth time that we have been inviting you all. And the reason that we invite you all is ki aap hamari umang, jis umang se hum jo bhi show banate hain, wo aap दुनिया को बताओ कि हमने क्या बनाया है जो हमारी टीवी पे आकर देखे. सो आई होप पिछले हर बार की तरह हमारी वो उमंग इस बार भी डेफिनेटली पूरी होगी. ऑर्गो ने, पिछली बारों में हिरेन ने, सब ने बताया कि हमारी करेज, द करेज दैट वी हैव इज डिराइव बिकॉज वी बिलीव इन क्रिएटिंग गुड कॉन्टेंट, एंड इफ यू हैव गुड कॉन्टेंट विल डेफिनेटली हैव व्यूअर्स. सो आई एम वेरी वेरी श्योर दैट दिस content that we have created, जो भी हमने कहानी इस बार बुनी है, वो हमारी ऑडियंस को जो आज है और जो आने वाली है, जिनको आप लिख के बताओगे कि शिमारू में जाकर ये content देखिए, वो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी. And we would request, be it print media, be it digital media, be it any media that you all can, even your personal WhatsApp messages, I'll be glad if you all can really mention everywhere that they have something very special, very surprising to see on 28th ko har insaan Shimaru Umang aakar dekhe shaam ko, aur we'll be glad if that happens. Thank you so much for everyone. Thank you so much for coming down all the way here. Thank you so much. Let's hear it, please. A huge round of applause. I think बहुत बेसब्री से सबको इंतजार है इस महल. अधिराज
खोज सुनने ना। The most खूबसूरत नैना presenting सुनैना। I'm sure you cannot have enough of the beauty and the innocence in her eyes, the angelic सुनैना। और इसी के साथ अब किससे मिलने का समय आ गया है? Unpopular demand, let's have the darkini Chandralekha। Moment here for us. So proud to present to you Adhiraj, Himanshu Soni, Sunaina, Neha Harsora and Chandralekha. Ridhima Tiwari, zordar taaliyan, and cameras can go click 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 because wow, what a picture perfect moment this is for us. Aap teeno ek bar ekdam apni kareeb family ki tarah kareeb aa jaye for a perfect photo op. And y'all can get some pictures. Then we're going to request our senior management to please join because this is their vision, this is their baby, and they've put it beautifully together. और ऐसे मौके रोज-रोज नहीं मिलते. ये लोग day-night shifts करते हैं. आज हमें मिले हैं तो हम इनके साथ ढेर सारी photos लेंगे, right? With that, I'd like to request first up with a huge round of applause our CEO, Shemaru Entertainment, Hiren Gara, to please come up on stage. May I also request Orgo Sandeep to join them. And also our business head, Hindi GEC cluster, Subhash Somani. Of course, not without Rashmi Sharma, the producer. With that, it's a full house and a perfect moment for our media to get the photo opportunity. Congratulations, what a proud moment as this show sees the light of day. And just a couple of days, 6 days left, countdown badhte ja raha hai. Dilon ki dhadkane badi tezi se badhti ja rahi hain. और एक्साइटमेंट भी ऑडियंस में बढ़ती जा रही है. थैंक यू सो मच टू ऑल आवर सीनियर मैनेजमेंट. थैंक यू. Sorry for that extra calorie burn workout and calling you back on stage. हमारा महल बहुत बड़ा है, इसमें सब आराम से समा जाएंगे. आप बस फोटोज लेते रहिए. Kanak and Mandakini, on popular request, can we have you on stage, please? The beautiful Kanak and Mandakini.
Thank you so much. Now I request. Thank you to all our senior management. I request Kanak Mandakini reh jaiye zara. Adhiraj Sunaina Chandralekha. Aapko itni jaldi se nahi jaane denge. And the ladies man, Adhiraj. Might as well be in the center. वैसे अगर कोई कैरेक्टर बाकी है तो मैं भी ऑडिशन में घुस जाती हूँ बीच में. गेटअप में तो ऑलरेडी हूँ. इन योर थीम. थैंक यू सो मच कनक एंड मंदाकिनी. थैंक यू. आई रिक्वेस्ट अधिराज सुनैना एंड चंद्रलेखा टू प्लीज गेट योर सेल्फ सीटेड ऑन स्टेज. थैंक यू कनक. थैंक यू मंदाकिनी. लेट्स हियर इट फॉर द ब्यूटिफुल लेडीज. कहूँगा कि आज हमारा जो शो है राजमहल, उसका प्रोमो देखा आपने और सबने ही बहुत अच्छा काम किया है. और रही बात अधिराज की, तो कहा जाता है कि एक माँ बेटे का प्रेम ऐसा प्रेम होता है जिसमें बेटा सब कुछ करता है, मस्ती मजाक. तो अधिराज का वैसा ही कनेक्शन है अपनी माँ के साथ. जो आपने इमोशनल बात बोली, वो माँ की हर बात मानता है, जो माँ कहती है वही करता है. तो अभी तक जितना मैंने अधिराज को समझा है, वो माँ का दुलारा है, तो उसको अपनी माँ की बात माननी पड़ेगी. तो वो मान रहा है. बाकी हॉर्स राइडिंग, आर्चरी और ये सब, तो अभी इतने टाइम से काम कर रहे हैं तो ये सब चीज़ों की ट्रेनिंग तो आपको लेके आना ही पड़ता है. इंडस्ट्री में कभी भी कैसा भी शो आ सकता है, कहीं से भी कूद सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं. सर आए थे, पवन सर, उन्होंने पहला मेरा शॉट मुझे अभी याद है जो प्रोमो में था. मैं सेट पर पहुँचा और सीधा एक पॉन्ड था बहुत बड़ा, उसमें घोड़ा आधा डूबा हुआ था. उन्होंने बोला इस पर बैठ के सीधा का आपको गैलप में आना है. मैं बोला अभी मैं सुबह 7 के शिफ्ट में आया हूँ, सीधा गैलप पानी में. तो इट्स पार्ट ऑफ आवर जॉब. और फिर आपको थोड़ी ट्रेनिंग करनी होती है. जब मुझे पता लगा इस तरह का शो है तो मैंने थोड़ी प्रैक्टिस करी वापस और फिर ये आपके सामने अधिराज. फैबुलस फैबुलस वर्क. मेरा अगला सवाल हमारी सुनैना का है. इतनी एंजेलिक आपके नैना, इतनी सारी खूबसूरती और इतना प्यारा सा कैरेक्टर आपको करने को मिला. ये आपका पहला शो है एज अ लीड और रश्मि शर्मा टेलीफिल्म्स के साथ आपने पहले भी काम किया है. सो अ होल मिक्स बैग ऑफ इमोशंस आर यू राइट नाउ? वेरी मच आई कैन से आई एम वेरी ग्लैड टू गेट दिस अपॉर्चुनिटी टू वर्क एज अ लीड फॉर शिमारू उमंग थ्रू रश्मि शर्मा टेलीफिल्म्स. एंड या आई हैव बीन प्रिपेयरिंग फॉर दिस शो सिंस अ वेरी लॉन्ग टाइम व्हेन आई गॉट टू नो दैट आई एम पिच फॉर इट. तो इसके लिए मैंने ज़्यादातर हिंदी में बहुत मेहनत की बिकॉज मुझे पता है कि इसमें मैं एक भी इंग्लिश का शब्द नहीं बोल पाऊँगी. ऐसा बहुत बार हुआ है टेक के टाइम पर कि मैं प्लीज़ बोलना चाह रही हूँ पर मैं रुक गई क्योंकि मुझे पता नहीं प्लीज़ को मैं हिंदी में क्या बोलूँ. तो बहुत बार रीटेक्स होते हैं उस चीज़ के कारण. इसलिए मैंने स्टार्टिंग से मेक श्योर किया कि मैं हिंदी के थोड़े शब्द जमा करूँ मेरी वोकैबुलरी में और इन सब ने मुझे बहुत हेल्प की है ये चीज़ों में. सो या आई कैन से दैट अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क गोज इन टू क्रिएटिंग वर्क ऑफ परफेक्शन ऑफ दैट डिग्री. हमारी खूबसूरत चंद्रलेखा जी आएँ और सब आपसे सवाल करने के लिए बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं. लेकिन पहला सवाल मैं पूछूंगी क्योंकि आप मेरी बहुत प्यारी सहेली भी हैं और वो ये है कि नॉट जस्ट योर फर्स्ट नेगेटिव रोल बट इतना स्ट्रॉन्ग, कई बार लोगों को मतलब लाइफ भर नहीं मिलता इतना स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर करना. तो आई एम श्योर यू आर ओवर द मून बट बहुत मेहनत और बहुत मेंटली तैयारी की है इसके लिए. जी बिल्कुल, बिकॉज ये एक पहली अपॉर्चुनिटी है. स्ट्रॉन्ग रोल्स पहले भी किए हैं मैंने लेकिन इस तरह का डिवियस हीनस डार्क एब्सोल्यूट डार्क इस तरह का जब रोल आता है तो एक एक्टर थ्रिल तो महसूस करता है पर उसके साथ साथ उसे लगता है कि क्या कर दूं जो एक मौके पे चौका लगा दूं. सो या फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी ग्रेटफुल दैट थ्रू शिमारू उमंग आई एम अ पार्ट ऑफ राजमहल एंड रश्मि मैम. आई वर्क विद हर बिफोर ऑल्सो एंड देव बीन वेरी वेरी काइंड टू ऑलवेज लेट मी बी अ पार्ट ऑफ देयर प्रोजेक्ट्स. एंड ये रोल जब मुझे नरेट किया तो मुझे ऐसा लगा कि बहुत
कम अपॉर्चुनिटीज आती हैं जब एक एक्टर को अपनी डार्क साइड को एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है, क्योंकि ये जो दुनिया है ना, ये वाइट एंड ब्लैक है. वी ऑल हैव अ गुड साइड एंड अ डार्क साइड, बट बहुत हम डार्क साइड को शायद अकेले में महसूस करते हैं, ऐसे खुल के सामने नहीं आ सकते. तो आई थिंक मुझे बहुत अच्छा मौका मिला है टू एक्सप्लोर माई डार्क साइड, एंड आई थिंक इन अ वे इट्स अ गुड मैसेज टू पीपल. क्योंकि आप हर एक गाथा उठा लो, अपनी जितने भी पुराने जो हमारे संस्कृति के पुराणों के जो जिसमें भी ये बताया गया है कि वेयर देयर इज़ गुड देयर इज़ ईविल, सो द परफेक्ट बैलेंस बिटवीन गुड एंड ईविल मेक्स अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. एंड द बेस्ट पार्ट इज चंद्रलेखा इतनी अनप्रिडिक्टेबल है. ठीक है, ट्रेलर से टीजर से आप लोगों ने समझ गए थे, आप लोग ये समझ गए होंगे कि चंद्रलेखा बहुत डार्क है, बहुत क्रूल है, बहुत अपने मकसद के लिए कुछ भी कर सकती है. शी इज़ ह्यूज, शी इज़ पावरफुल. बट उसके अलावा ये जो प्यारा सा यहाँ पे अधिराज बैठा है, ये जो मेरी सारी बातें मानता है, तो वो इसलिए मानता है क्योंकि मैं बहुत अच्छी माँ हूँ, है ना जी? बिल्कुल. बहुत स्वीट हूँ ना. तो यही चीज़ जो मुझे करने को एक ही शो में मिल रही है, यू नो, प्लेइंग एब्सोल्यूट डार्क एंड प्लेइंग एब्सोल्यूट सॉफ्ट एंड ग्रेसफुल, ये बहुत ही कम मौका मिलता है. सो थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच रश्मि मैम, थैंक यू सो मच शिमारू मंग. चंद्रलेखा को प्रिपेयर करने के लिए मैंने लिटरली अपना इंट्यूटिव टेक ही मैंने हमेशा रखा है. यू नो, आई ऑलवेज मतलब ऐसी बहुत सारे मतलब प्लेटफॉर्म्स पे इस तरह के आपको डार्क यू नो शोज देखने को मिलेंगे, लेकिन दिस इज़ एब्सोल्युटली यूनिक, दिस इज़ एब्सोल्युटली अ डिफरेंट फॉर्मेट. एंड मैंने इसमें ऐसा नहीं है कि कुछ देख के मैं ऐसा ही करने वाली हूँ. आई हैव लिटरली गॉन द इंट्यूटिव वे, यू नो, आई एम जस्ट फॉलोइंग माई इंट्यूशंस एंड विद ग्रेट सपोर्ट ऑफ माई कास्ट. माई को एक्टर्स आर फैंटास्टिक, माई टीम, माई सर, एवरीबडी इज़ फैंटास्टिक ऑन सेट एंड दे आर हेल्पिंग मी परफॉर्म बेटर एवरी डे, एंड आई गो विद अ लॉट ऑफ जिंग एंड पावर एंड लाइक दैट ऑन सेट. तो ये चंद्रलेखा मेरे में ये सब ला रही है, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है. और हमें भी आएगा आपको एज चंद्रलेखा देख के. आई थिंक वी आर सुपर एक्साइटेड. दीज पीपल आर वर्किंग रियली रियली हार्ड टू मेक सम अमेजिंग एंटरटेनमेंट व्हिच इज गोना हैव अस टोटली ग्रिप टू आवर सीट्स. कुछ और सवाल अब हमारी मीडिया की तरफ से हो जाएं. कौन है? मेरे कोई नहीं दिख रहे. कोई तो हाथ दिखा के शक्ल. हाँ जी, कोई तो शक्ल दिखा दो प्लीज. शक्ल कैसे दिखे? Okay, this is Mukesh here from Telechakkar. Hi Mukesh. Hi guys. Hi Mukesh. Question बस इतना है कि ऐसे type के shows का तो अब जैसे चलन ही हो चुका है, you know, all भी अलग अलग channels पे ऐसे type के shows आ रहे हैं. नाम नहीं लेना चाहूँगा, but still जैसे पिशाचनी आ गई है और इसके पहले भी shows थे कि दो लोग प्यार करते हैं और तीसरा कोई उसमें interrupt करता है, और वो भी you know supernatural powers के साथ. तो क्या नया cater होने वाला है इस show के जरिए audience को, ये आप हमें बताएं. मैंने शायद जब मैं अपने चंद्रलेखा के बारे में बात करी थी तो मैंने आप ये भी मेंशन किया कि ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे आपको इस तरह की चीज़ें देखने को मिलेंगी, और देखने को इसलिए मिल रही हैं क्योंकि उस तरह की ऑडियंस है, और भाई पब्लिक सब जानती है, तो इसलिए जो डिमांड में होगा वही बिकेगा ना बॉस. लेकिन एक और चीज़ है, मैंने ये भी मेंशन किया है, ये भी मेंशन किया है कि ये शो बाकी शोज से बहुत अलग और यूनिक फॉर्मेट है, लेकिन उसके लिए तो शो देखना पड़ेगा ना 28 को. अभी से कैसे बताएंगे? थैंक यू. है ना? एनीवन एल्स? माइक है. हाँ जी, चितनिया सर को माइक पकड़ाएंगे. या या Hello. Yeah, sorry, hi. Got yeah, distracted. Yeah, I'm yeah, hi. My name is Chaitanya. Hi, Chaitanya. Yeah, yeah. I want you to share with all of us how easy or difficult was it for you to get into the negative groove? You know, like, see, everyone is positive, but ये जो आपका एक dark shade है, when you know डाकिनी का कहर, वो create करना, you know that fear, वो एक खौफ. Chaitanya जी, एक बात बोलूँ, हम सब में ना एक वो quotient होता है जो पावर को बहुत एंजॉय करता है, करेक्ट ना? वो चेयर ना पावर वाली बड़ी अच्छी लगती है. तो मेंशनिंग द फैक्ट दैट आई हैव डन अ लॉट ऑफ स्ट्रॉन्ग रोल्स, लेकिन ये वाली कुर्सी मुझे बहुत अच्छी लगी, चंद्रलेखा वाली. सो वी ऑल हैव इट विद इन अस.
वो डार्कनेस बस एक्सप्लोर करने की बात है एज एन एक्टर. बिकॉज यू नो आई फील दैट द मोर यू अंडरस्टैंड स्पिरिचुअलिटी, द मोर यू अंडरस्टैंड गुड, यू विल बी एबल टू परफॉर्म और गेट इन टू द बैड जोन. सो आई डोंट थिंक वन हैज टू लिटरली यू नो थिंक ऑफ अ सर्टन. I get into the groove the moment I wear this dress. There's a certain madness about this character. And the way it's been narrated to me, there's a particular song that I have decided, which is the mood of Chandralekha. You know? Now, ironically, I mean, I'm a very spiritual person. So, ironically, it's a tandav. But I, through spirituality, go into the bad zone, which is good enough because I am passing on a message to the people that good always wins. So here, off screen, it is through good I'm going to the bad. But then when I come back home, I again come back to the good while the tandav, listening to the mantras. So I think everybody, every actor has a certain, you know, mantra or whatever to get into the groove. And this is what I do. I listen to a lot of music that gets me in that groove, and I feel a lot of power becoming and, you know, dressing up like this. And I think it's effortless. The way the lines are written, the way the plot is, I don't think it's a lot of mehnat, because 60% mehnat the team has done. So beautifully put. Aap apne kuch khas ek raaz bata denge. I would request all three of you, apne kuch ek khas zaati कभी बायोपिक बनाऊंगा तो जरूर बताऊंगा सबको. राज तो ऐसा कुछ नहीं है, मतलब सब खुला ही है मीडिया वालों के सामने. इनका जीवन एक खुली किताब है. यस, ओके, यू कैन से दैट. कोई राज है तुम्हारा चंद्रलेखा? इससे मिलता जुलता? या आप एक दूसरे के कोई राज बताना चाहेंगे सेट पे, कौन किसका डब्बा लेके भाग जाता है? अभी तक उतनी गहरी दोस्ती नहीं हुई है. थोड़ी और डे नाइट शिफ्ट्स लगानी पड़ेंगी मैम. नहीं, थोड़ी शिफ्ट डे नाइट शिफ्ट के चक्कर में हम मिल नहीं पाए एक दूसरे से. डाकनी और अधिराज अलग शूट कर रहे थे और मैं अलग, डबल यूनिट. पर ठीक है, राज की बात हो रही है तो मैं चलो बता ही देती हूँ, मज़ा आ जाएगा आप लोगों को भी. जब मेरी शादी हुई थी तो मेरे पति देव मुझे बोलते थे, यार तू तो मैं उनको मजाक में बोलती थी, मैं डायन हूँ. मुझे पता ही नहीं था मैं एफर्म कर रही हूँ चंद्रलेखा के लिए. मैंने वहाँ से एफर्म करना शुरू कर दिया था. तो बोलते हैं, देख राजमहल दुनिया को पूछो, मुझे पता है डाकनी के सारे राज. दुनिया से बोलो मुझसे आके पूछे, सारे राज पता है डाकनी के. तो यार, this is the joke in my house every day. He's like, Raj Mahal, I know all the secrets. So yeah, ye chhota sa kuch hai, mere pe joke bana diya hai. Tumhari bari abhi. Mere paas koi aisa particular raaz nahi hai. Matlab keh sakte hai ki bahut silly sound karega abhi, jo mummy ko pata chal jayega ki main bachpan mein unke wallet se paise le leke चॉकलेट्स खाया करती थी. शो से रिलेटेड कोई? जी जी, यहाँ पर. कहाँ पे? लेफ्ट में. आपके लेफ्ट. ओके, हाय. हाय. लेफ्ट में. यस यस यस, आई कैन सी यू. जी, आप तीनों से ही मेरा सवाल है. मैं हूँ प्रियंका सिंह, दैनिक जागरण से. तीनों से ही सवाल है कि टीवी इंडस्ट्री की कौन सी ऐसी बातें हैं जो आप तीनों को डराती हैं, और अगर पावर मिले तो क्या बदलना चाहेंगे? मैं उम्र को रोकना चाहूंगा. कुछ क्यों? चंद्रलेखा की तरह? आई थिंक इट्स नॉट अबाउट टीवी इंडस्ट्री. जो मीडिया में एंटरटेनमेंट, उसमें मेरे को लगता है सबसे ज्यादा एज फैक्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि आप अपने आप को कैसे यंग दिखा सकते हो. तो मेरे को लगता है मैं उसको रोकूंगा सबसे पहले. इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, चंद्रलेखा की भी कुछ कुछ ऐसे ही. हाँ, चंद्रलेखा इज 180 ईयर्स ओल्ड. कैन यू बिलीव इट, आई एम 180. मेरी त्वचा से मेरे उम्र का पता नहीं चलता. हाँ, जीरो हटा दो, 18.
कॉम्प्लीमेंट, क्या बात है हिमांशु. लेकिन डिजिटल वहीं पर लेफ्ट में आपके. सेम सेम. तो लेकिन डिजिटल पर तो अब वो एज वाली बात नहीं रही, सबको सब तरीके के रोल मिल रहे हैं, तो आपको क्यों टेलीविजन पर अपनी एज को रोकना है? नहीं, ऐसा नहीं. आपने एक सवाल पूछा था कि क्या करोगे, बट एज क्या होता है, यही एक ऐसी इंडस्ट्री जिसमें हर तरीके के व्यक्ति या इंसान या फिर सबके लिए रोल है, चाहे वो 2 साल का बच्चा है चाहे वो 80 साल का इंसान है. तो ये इस इंडस्ट्री की अच्छी बात है कि सबको काम देता है, इसमें भेदभाव नहीं है. जो जो जिस लुक में परफेक्ट बैठता है हम उसमें कास्ट कर लिया जाता है वो. और उसके अलावा उसके पीछे काम करने वाले लोग, उसमें भी आपको हर तरीके की एज ग्रुप के लोग दिखेंगे, तो वो भी बड़ी अच्छी बात है. बट एज एन एक्टर मैं अगर अपनी बात करूँ तो हर किसी को ये पसंद होता है कि वो एक पर्टिकुलर एज के बीच में ही दिखे, काफ़ी समय तक दिखे, ताकि वो अच्छे अच्छे रोल करता रहे. लेकिन ऊपर वाला बहुत बलवान है ना, एक टाइम के बाद चीज़ें चेंज हो जाती हैं. थैंक यू. Hi Ridhima, yeah, center, yeah. So since you are playing Dakini, so आपके अंदर ऐसी कौन सी डार्क चीज़ है जो आप बताना चाहोगे, like रिवील कुछ करना चाहोगे तो? I like to be powerful, but then most of us, I think, have that. बाकी डार्क चीज़ें जानकर आप क्या करोगी, वो डार्क नहीं रहेंगी ना फिर. मतलब I am working on those. Everybody has a dark side. We all work on those. मेरी भी हैं कुछ. राज ही रहने दो, राजमहल. इंडस्ट्री के कुछ राज खोलना चाहोगे अबाउट द डार्क साइड? इंडस्ट्री के क्यों, राजमहल के ही खोलते ना, है ना? मंडे टू सैटरडे इंडस्ट्री के राज आपको ज्यादा पता होंगे. हाँ, हमें पता. हम स्क्रिप्ट में रहते हैं, आजकल न्यूज वगैरह भी नहीं देख पा रहे हैं काफी टाइम से. ऑलराइट, इज दैट गुड? एनी लास्ट क्वेश्चन? हेलो, शिल्पा हियर फ्रॉम बॉलीवुड स्पाय. वेल रिधिमा, आपके लिए मेरा सवाल है कि जिस तरह से आपको इस अंदाज़ में हमने टेलीविज़न पर कभी नहीं देखा है, काफ़ी एक अलग अंदाज है, तो क्या कुछ कहना चाहेंगी किस तरह से आपकी एक कैमरा पे उस किरदार को एग्जीक्यूट करना ताकि ऑडियंस कनेक्ट कर पाए आपके उस डार्कर साइड को, क्या कुछ है? क्योंकि जिस तरह से अपॉर्चुनिटी मिली है बिग, तो उस तरह से भी वो कैमरा पर दिख पाए उसके लिए. जिस तरह से पहले मैं कहना चाहूँगी कि कैमरा वर्क, डायरेक्शन वर्क काफ़ी अमेजिंग रहा, प्रोमो भी काफ़ी अच्छा लगा, तो आपकी क्या कुछ तैयारी, अगर कुछ शेयर करना चाहेंगे, कुछ चैलेंजेस अगर आपको आए होंगे इस चैलेंजेस थे? जी, चैलेंजेस इसलिए थे क्योंकि चंद्रलेखा के शेड्स बहुत अनप्रडिक्टेबल हैं इन यू नो अमिट्स अदर कैरेक्टर्स. जब वो अपने आप में होती है शी इज़ टू पावरफुल. वो जानती है कि उसे अपना मकसद हासिल करना है, या फिर उसका मकसद है दैट शी वॉन्ट्स टू नॉट एज एवर, शी वॉन्ट्स टाइमलेस ब्यूटी. आई एम श्योर ऑल ऑफ अस आर डार्किनीज़ हियर, ऑल ऑफ यू वॉन्ट टाइमलेस ब्यूटीज, आई मीन वॉन्ट टाइमलेस ब्यूटी. बट द फैक्ट इज़ लाइक मैंने बताया पहले भी कि हमारी जो टीम है 60-70% काम वहीं हो गया था. तो एग्जीक्यूशन लेवल पे जो ये लुक है, ऑडियंस को मिस्ट्री और फैंटेसी बहुत पसंद है, विच इज़ नॉट रियल. हम लोग रियल में बहुत जी लेते हैं, तो पीपल लव टू लिव इन ड्रीम्स, पीपल लव एंटरटेनमेंट. राजमहल इज एंटरटेनमेंट, राजमहल इज मिस्ट्री, राजमहल इज ड्रामा, राजमहल इज ब्यूटी, राजमहल इज इनोसेंस, लव. सो आई फील दैट या ऑल द इमोशंस एंड द फैक्ट दैट आपने कहा कि मैं ऐसे कभी दिखी नहीं, क्यों नहीं दिखी? इसलिए नहीं देखी, मेरे को चंद्रलेखा प्ले करना था. वाओ. सो प्रेपरेशन फॉर दिस हैज बीन राइट फ्रॉम द स्टार्ट. मैंने कुछ एज सच एफर्ट लेके कुछ सोचा नहीं, क्योंकि बहुत सोचते हो तो बहुत वर्कड अप लगते हो. तो आई केम एंड आई वोर दिस ड्रेस एंड आई जस्ट काइंड ऑफ फ्लू विद व्हाटएवर वाज हैपनिंग. मुझे जो निर्देशन कर रहे थे मेरा शुरुआत में, जो मेरे साथ थे, उन्होंने मेरा 30% काम कर दिया, तो मैं तो सिर्फ 10% ही कर रही हूँ. सो इट्स वेरी ईजी वेन यू हैव द करेक्ट पीपल अराउंड यू एंड द करेक्ट आर्टिस्ट अराउंड यू. तो मेरे लिए ये बहुत आसान हो गया है टू प्ले समबडी एंड अ रोल विच आई हैव नेवर डन बिफोर. तो अंदर बहुत आग है बॉस, बहुत स्क्रीन पे आग लगने वाली है. ऑलराइट, अब हम हिमांशु, नेहा और रिधिमा की बातें सुनी हमने, और अधिराज सुनैना और चंद्रलेखा को स्क्रीन पे सुना, लेकिन एक चीज रह गई है. पूजा जी, एक मिनट सो सॉरी,
हाय नेहा, विशाल फ्रॉम आज तक, कैसे हैं आप? पहली बात तो आई एम गुड। नेहा, एक दो चीज जाननी थी आपसे। पहली बात तो कि आपके लाइफ में कोई ऐसा राज जो आज आप हमारे सामने बोलना चाहे। दूसरी बात कि राजमहल, जैसे कहते हैं ना कि बचपन के भूतों और कहानियाँ की एक कहानी की तरह होती है, तो आपके बचपन में कोई एक कहानी आपको किसी ने सुनाया हो जो आप हमसे शेयर करना चाहें, प्लीज। भूत की कहानी तो मैंने बहुत सुनी, मेरे दादाजी से, पापा से, मम्मी से भी। वैसे पर्टिकुलरली कोई माइंड में अभी आ नहीं रही है, मैं सोच रही हूँ दो में। वैसे मैंने बहुत शोज देखे थे भूत के, क्योंकि मुझे बहुत मज़ा आता था, पर डर भी उतना ही लगता था जब मैं देखती थी। और आज मैं वही शो कर रही हूँ, मैं ये सोच रही हूँ। तो बच्चे देखेंगे अपना शो। हाँ, भूत की कहानी में मैंने हमारे जो लोकेलिटी में मैं रहती थी उसी लोकेलिटी के बारे में मैंने सुसाइड स्टोरी सुनी थी, जिसमें मैंने सुना था कि एक आंटी, आई शुड डोंट नो हाउ टू नरेट इट, लाइक बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इट इज़ स्कैरी फॉर मी। ओके, सो देयर वाज वन सुसाइड स्टोरी व्हिच हैपेंड इन आवर बिल्डिंग एंड आई गॉट टू नो दैट पीपल आर हियरिंग स्क्रीमिंग वॉइसेस और ये वो। तो मैंने बोला कि ऐसा कुछ हो नहीं सकता, मैंने कहाँ सुना है, लाइक यू आर नॉट देयर, तो ठीक है बातें हो रही है। बट देन समबडी क्लोज टू मी हर्ड दैट एंड देन द वे दे पोर्ट्रेट इट टू मी, उसके बाद तब से मैं बिलीव करती हूँ कि इफ देयर इज गुड एनर्जी देयर इज बैड एनर्जी। और राज, आई डोंट थिंक आई हैव एनीथिंग एज सच टू शेयर विद यू। राज में मैंने आपको बताया था मैंने पैसे चुराए थे मम्मी से। राज नहीं, नो सॉरी, थैंक यू सो मच। तो मैं कह रही थी कि हिमांशु, नेहा और रिधिमा की बातें हमने सुनी और अधिराज सुनैना चंद्रलेखा को स्क्रीन पर देखा, लेकिन अब अधिराज सुनैना और चंद्रलेखा की आवाज़ में एक बार आप इन सबको प्यार से बोलिए कि 28 नवंबर मंडे टू सैटरडे 8:30 बजे से राजमहल में आए अपने अपने बतौर कैरेक्टर। मुझे याद हो गया कि आप मंडे टू सैटरडे 8:30 बजे आ रहे, बस इतना ही बोलना है। बट एज कैरेक्टर्स वी वांट टू सी देम इन देयर कैरेक्टर्स राइट लाइव। सो चलिए, लेट्स स्टार्ट विद यू अधिराज। ओके, तो 28 नवंबर से हम आप सबके घरों में आ रहे हैं हमारे राजमहल को लेकर के, शिमारो उमंग पर 8:30 बजे मंडे टू सैटरडे, देखना ना भूलिए। अधिराज सुनैना अपने अंदाज में कुछ प्यार से बुलाइए इन्हें अपने राजमहल में। मैं आप सबका वेलकम करती हूँ और आप प्लीज़ हमारा शो राजमहल देखिएगा, मंडे टू फ्राइडे 8:30 PM हो जी, हाँ मंडे टू सैटरडे 8:30 PM ओनली ऑन शिमारू उमंग। सुनैना एंड लेट्स हैव चंद्रलेखा, ऑलरेडी कैरेक्टर में है कुछ भी। 28 नवंबर से मैं चंद्रलेखा आ रही हूँ आप सभी से मिलने, 8:30 बजे तैयार रहिएगा। अपने काले जादू से आपको मोह लूँगी, मंडे टू सैटरडे सिर्फ और सिर्फ शिमारू उमंग पर। वाओ, थैंक यू, एक बार जोरदार तालियां हमारी पूरी कास्ट और हमारे मेकर्स के लिए हो जाए, और एक बार तालियां आप सबके लिए फॉर मेकिंग दिस सच अ फैंटास्टिक इवनिंग। थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट टू राजमहल। हम सब बड़ी बेसब्री से इंतजार करेंगे, काउंटडाउन शुरू हो चुका है 28 नवंबर का एंड वी विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। थैंक यू, प्लीज ज्वाइन अस फॉर डिनर और इंटरव्यूज और बाइट्स के लिए हम हैं, राइट? परफेक्ट, थैंक यू। एक और है संजीव भाई उधर में ना, एक नहीं संजीव भाई, एक और लंबा वाला छोटा रखा है, ये बेस्ट है, डालो उसको, डाल दो, अरे वो बेस्ट है, और
प्लीज राजमहल में क्या कुछ देखने मिलने वाला है सभी व्यूअर्स को प्लीज बताइए, और साथ ही अपने किरदार के बारे में बताइए। तो राजमहल में आपको वो सब कुछ मिलेगा जो होना चाहिए, मतलब एक परिवार में, चाहे वो माँ बेटे का प्यार हो, माँ की बातों को मानने वाला बेटा जो आज्ञाकारी जिसे आप बोलते हैं, हम सब बोलते हैं, वो भी मिलेगा। एक रिलेशनशिप मिलेगा, थोड़ा ड्रामा मिलेगा, थोड़ा फैंटेसी मिलेगा आपको इसके अंदर। हमारी जो डायन है चंद्रलेखा डाकिनी, उसकी सारी इच्छाएं पूरी करवाने के लिए वो जो मैजिक करती है वो सब भी आपको देखने को मिलेगा। इट्स ए इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट ऑल टुगेदर, कि आपको इसके अंदर हर तरीके का जोन देखने को मिलेगा। मतलब हम ये बीच में, ये हाँ, हम ये कह सकते हैं कि बच्चे बूढ़े जवान सब एंजॉय करने वाले हैं राजमहल, बिकॉज इसमें फैंटेसी, जिसको जो देखना है चूज, लेकिन हर सभी साथ में बैठ के ये शो देख सकते हैं, खाते टाइम एंजॉय कर सकते हैं, 8:30 परफेक्ट टाइम है। और बेस्ट पार्ट मेरे को लगता है कि ये, जैसे हम अभी जो सुनैना ने बोला कि वो बचपन में एक शो देखती थी जो हॉरर था, तो इसमें सब कुछ है। ऐसा नहीं है कि आप इसको देख के सोचोगे कि ये हॉरर शो है, आपको इसमें कहानी मिलेगी एक राजा की, उसकी लव स्टोरी भी देखने को मिलेगी, क्या क्या बीच में होता है वो सब देखने को मिलेगा, माँ बेटे का कनेक्शन भी देखने को मिलेगा, और पास से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जो आगे रिवील होंगी वो सब देखने को मिलेगी। तो आई थिंक कंप्लीट पैकेज बोल सकते हो, फैंटेसी, ड्रामा, लव रिलेशनशिप, एवरीथिंग। आई थिंक एंड सुनैना की साइड से आपको ये भी देखने मिलेगा कि शी इज़ टुडेज गर्ल, जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड बिलीव करती है बातों में, कि जो है क्लियर रखना है, जो है मतलब बोल देना है, गलत नहीं होने देना है, फिर भले ही वो राजा हो, डाकिनी हो या कोई भी हो। और बचपन से वो जो पली बड़ी है, उसकी मॉम के साथ नहीं पली बड़ी है, नानी के साथ हुई है, सो वो एक अलग जोन का आपको मेरे साइड से देखने मिलेगा। इन दोनों का तो अलग केमिस्ट्री, मम्मी और सन का चलता है, तो मेरे साइड से आपको ये देखने मिलेगा। एक साइड हम देख रहे हैं कि जहाँ माँ बेटे का प्यार बहुत एकदम दिख रहा है, और लग भी रहा है कि कहीं ना कहीं लव स्टोरी भी दिखने वाली है, जहाँ पे एक जगह लड़की बहुत सीधी और लड़का प्रोमो में ना जी, तो किस तरीके की कहानी होगी, अगर थोड़ा बहुत अगर आप हिंट दें ऑडियंस को? कहानी किस तरह की होगी, तो ये प्रोमो में जितना दिख रहा है उतना ही हम शायद कह पाएंगे आपसे, क्योंकि कहानी अगर बोल देंगे, ये राजमहल है ही राज के ऊपर, राज का महल है, तो अगर हम कुछ भी बताते हैं ऑडियंस को तो वो राज खोलना होता है, वो स्पॉइलर हो जाएगा। तो ज़्यादा ना बताते हुए सिर्फ यही कहूँगी कि ये शो, इसमें आपको एंटरटेनमेंट के तौर पर ये पूरा पैकेज है, एक अच्छा परिवार है, एक राजमहल है, बच्चे इस शो को स्पेशली बच्चे बहुत इन्जॉय करेंगे, राजा रानी हम बचपन में सुनते थे ना, एक था राजा एक थी रानी, तो बस ये टीज़र जैसे स्टार्ट होता है, एक था राजा एक थी रानी, तो इट्स वेरी या तो ये हमेशा ऑडियंस को ना एज पे रखने वाला है, क्योंकि आपको नहीं समझ में आएगा अगले पल क्या होगा, यही इसीलिए इट इज़ अ हाउस, इट इज़ अ पैलेस ऑफ मिस्ट्री, एंड दैट मिस्ट्री कैन नॉट बी अनफोल्डेड। मैं इसमें डाकिनी हूँ, चंद्रलेखा है नाम मेरा, मैं आप सबको मोह सकती हूँ, आपको आप सबको अपने वश में कर सकती हूँ, और यही मैं करने जा रही हूँ 8:30 बजे में, घर घर में जाकर टीवी के जरिए हर एक ऑडियंस को वश में करूँगी, ये मेरा किरदार है। उसके साथ साथ महल में रहती हूँ मैं, अब डाकिनी महल में कैसे रहती है, महल में राजा रानी थे, ये तो ऑडियंस को देखना पड़ेगा। लेकिन ये जो अधिराज है, ये मेरा बेटा, क्या डाकिनी ने शादी की, क्या वो प्यार में थी, कई सारे सवाल हैं जिन्हें आप अनफोल्ड करते हुए देखेंगे तभी मजा आएगा। तो ये मेरा किरदार है जो मैंने आपको बताया। प्रोमो काफी कमाल का है, बहुत अच्छा प्रोमो लगा खास करके मुझे। किस तरह का रिस्पॉन्स आ रहा है घर वालों की तरफ से, सोशल मीडिया में, फैमिली की तरफ से? आई थिंक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, क्योंकि मेरे लिए भी कहा जाए तो फैंटेसी मैं पहली बार कर रहा हूँ अपनी लाइफ में, मज़ा आ रहा है मेरे लिए भी, कुछ कुछ नई चीज़ें हैं, लेकिन अभी शूटिंग करते हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, आई थिंक 10-15 डेज, तो मतलब मैं रिलेशनशिप्स वगैरह, क्योंकि अधिराज कहीं ना कहीं अपनी माँ से, माँ की हर बात मानता है, जैसा माँ कहती है उसे नहीं पता है कि
कि देखो माँ कौन है, क्या है क्या है, जैसा भी चंद्रलेखा ने बोला. अच्छा, उन्होंने बोला था प्रोमो में माँ बेटे का प्यार देखने को मिल रहा है, तो आई थिंक प्रोमो में तो ऐसा कुछ दिखाया नहीं है. चंद्रलेखा सुनैना ने अधिराज दिखाया, इसलिए मैं कन्फ्यूज़ हो गया था कि कौन सा प्रोमो दिखा दिया हम पीछे थे. बट द थिंग इज कि जो मेरा कैरेक्टर, लेकिन मैं जितना सुन रहा हूँ, क्योंकि कुछ कुछ हम शूटिंग करते हैं तो मैं अपना पार्ट शूट कर रहा हूँ बाकी, तो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है क्योंकि इसमें वो जादू जो हम बचपन में देखते थे, बहुत सारे शोज़ मैं नाम नहीं लूँगा, आप देख, मैं आई थिंक मेरे को याद है मैं रजाई में ऐसे लेकिन देखता था, देखना exactly. है क्योंकि देखना है कि क्या हो रहा है, चाहे उससे डर लग रहा है, और बाजू में बहन वहन हम तीनों बैठ के देखते थे, तो आई थिंक वो फील भी है इसके अंदर, कहीं ना कहीं प्रिंस वाला फील भी है जो हम उस टाइम पे देखा करते थे. और अभी का शो नहीं है, हिस्टोरिकल भी नहीं बोल सकते, लेकिन Prince? आप बोल सकते हो कि एक जमाने की कहानी है, और ज़्यादा पुरानी भी नहीं है और इन बिटवीन है, तो वो एक फील मेरे को अच्छा लगता है ऐसे इस टाइप के शो करना. तो बड़ा मज़ा आ रहा है मतलब मुझे, और आगे सबके लिए बड़ा एंटरटेनिंग होने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको रिलेशनशिप्स कैसे होते हैं और क्या होने चाहिए वो सब दिखेगा इसमें. आप फिर चूंकि बचपन की बात की है जी, आप बचपन ऐसे छुप कर देखते हैं दरवाजा और वो तहखाना या अलिफ लैला जी हॉरर शो, सब सब देखे हो वो, बहुत अमेजिंग, मतलब लिटरली मैं छोड़ती नहीं थी, अलिफ लैला भी देखा, डर के देखते थे. हाँ. और मुझे वो फेरी टेल वाली जो यू नो शॉर्ट मूवीज आती थी बच्चों के लिए, वो भी बहुत पसंद होती थी, प्रिंस चार्मिंग, यू नो प्रिंसेसेस, बहुत इंटरेस्टिंग होता है बच्चों के लिए. और जैसा आपने पूछा, प्रोमो का बहुत ही ओवरवेलमिंग रिस्पांस है. पहले तो हम ही ओवरवेलम थे कि इतना अमेजिंगली शूट हुआ है और दर्शकों से इतना अच्छा रिस्पॉन्स है, हमारी फैमिलीज को बहुत पसंद आया, दे आर ऑल लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉचिंग द शो. एंड आई होप हमारी जनता, एंड आई एम श्योर, होप क्यों बोलूँ, आई एम श्योर जितना हम एफर्ट डाल रहे हैं हमारी जनता भी ज़रूर आएगी, ये सब मतलब हमारा जो मेहनत हम डाल रहे हैं वो रंग लाएगी. जस्ट टू ऐड टू दिस, महकाना और ये सब फिल्मों में जब ऐसा ना दिखाते थे बड़ा डरावने होते थे, भूत डाकिनी, इतनी सुंदर डाकिनी के साथ हाउ विल यू मैनेज, वही आई मीन हाउ विल आई मैनेज, पर डाकिनियों का काम ही वो है संभाल लेना. बट उस समय हमारे बड़े बुजुर्ग बताते थे हमें कि पता बेटा कि जंगल से जाते हो ना, एक सुंदर सी लड़की रात को व्हाइट साड़ी में दिखेगी, लेकिन तुम है ना उसको देख करके ऐसे मत हो जाना कि कौन है, उसके पांव देख लेना उल्टे होंगे, है ना. तो वो वही फेज लेकर के आए उसी दौर का. तो मैं जब भी इनको देखता हूँ कई बार उस पे हार्नेस वार्नेस पे, तो मैं इनके पांव देख के वैसे डर जाता हूँ. तो चंद्रलेखा अपने पूरे रूप में, क्योंकि पूरे स्वैग के साथ आती हूँ ना. हाँ, स्वैग के साथ. मैं, मुझे भी याद है नाना जी हमेशा रेडियो सुनते सुनते ना मुझे एक स्टोरी सुनाते थे, और उसमें भी जो मेंशन होता था खूबसूरत लंबे बाल और जंगल, और ये सारी कहानियाँ सुन के नाना जी रोज़ सुनाते थे, और स्पाइन चिलिंग होता था, बहुत अंदर से डर लग रहा होता था, लेकिन सुनने में बहुत मज़ा आता था. आज जब खुद उसका हिस्सा है तो बहुत मज़ा आ रहा है, कहीं ना कहीं वो कहीं सब आप कनेक्ट करते हो कि आप मतलब वी आर श्योर कि बच्चे इससे उतना ही कनेक्ट करेंगे जितना हमने मतलब अपने बचपन में इन्जॉय किया है. मैम आपका फर्स्ट टाइम है, किस तरह का रिस्पॉन्स मिल रहा है फैमिली की तरफ से? माई फैमिली या सोशल मीडिया, एवरीबडी इज़ वेरी एक्साइटेड फॉर माई फर्स्ट शो. मेरे लिए तो स्पेशली मतलब मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, एंड आई एम रियली लर्निंग एवरी थिंग एवरी टाइम, कुछ ना कुछ नई चीज़ें इसमें. जैसे मैंने शील्ड से वो तीर को बचाने वाला जो एक्टिविटी किया था वो भी मेरे लिए नया था. सो एवरी डे आई एम लर्निंग सम और दी अदर थिंग, एंड आई एम वेरी एक्साइटेड, एंड आई रियली वॉन्ट टू गेट गुड रिस्पॉन्स फ्रॉम दिस शो. डरना मना है एंड डरना, अरे डरना जरूरी है, ये अभी की है. अच्छा, हाँ पर नहीं बहुत, उससे पहले भी बहुत क्योंकि डरना मना. आई यूज्ड टू बी वेरी स्कैर्ड, यानी कि बहुत डरने वाली, खुद का शो देख के सबसे ज्यादा डरेगी. अरे मैं तो रात को जंगल में शूट करके भी डर रही हूँ. मजा आ रहा है ईरी जगहों पे शूट करके ठंड में. आप तीनों का जो अटायर है वाकई बहुत अच्छा लग रहा है. आप तीनों को जो पता चला कि आपका कुछ बेस किस तरीके से होगा, कितनी एक्साइटमेंट थी, और साथ ही कुछ एक नया रोल मिला है, एक नया कंसेप्ट है, नया. थैंक यू फर्स्ट ऑफ ऑल कॉम्प्लीमेंट देने के लिए. जी हाँ, हम लोग जब अपने अपने अटायर्स में आए थे मैं तो बहुत एक्साइटेड थी, और बस एक एक चीज़ बोलते हैं ना, जैसे ये पहन के आए, फिर ये ऐड कर दो, फिर ये ऐड कर दो, करते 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 ये जो पूरा गेटअप दिया है हम तीनों को, आई थिंक अपने आप में हमें इतना अच्छा लग रहा है, तो वी आर एंजॉइंग इट थरली. आपका
आई लव ट्रेडिशनल आउटफिट पर्सनली, सो जब मुझे ये अटायर मिला आई वॉज़ वेरी एक्साइटेड कि इसमें मैं एक्ट करने वाली हूँ. और जब मैंने और जब बचपन में हम टीवी में देखते थे जब लोगों को कि हाँ इतने सुंदर लहंगे पहने हैं इन्होंने, क्या एक्ट कर रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, कहाँ देखना ये वो, तो वो सब आज एक्सपीरियंस करके कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है कह सकते हैं. ट्रू ट्रू. मेरा आउटफिट तो काफ़ी अच्छा है. जब मुझे पता लगा मेरा ये आउटफिट है तो मतलब है ये मेरा, मैं आई एम हैप्पी, क्योंकि मुझे लगा कि थोड़ा सा उस ज़माने का है कि कुर्ती और कुर्ता उर्ता ये सब चीज़ें ना हो, क्योंकि बहुत सारे आप समझ रहे हो ज्वेलरी हो जाती है, थोड़ी माला वाला दे देंगे. बड़ा मॉडर्नाइज था, अच्छा था, तो आई वॉज़ वेरी हैप्पी और एक्साइटेड कि यार ये ठीक है. फिर मेरे को लगा कि यार किस दौर का है, उससे आपको समझ में आता है, फिर आप कहानी सुनते हो, प्ले करते हो, तो इट्स वेरी नाइस, गुड फीलिंग विद द क्लोथ्स एंड द लुक. और आज तक मैंने ऐसा लहंगा ब्लैक और पूरा ब्लैक आउटफिट नहीं पहना है, तो मेरे लिए तो ये फर्स्ट टाइम है जब मैं ऐसे. और मुझे ज्वेलरी बहुत पसंद है, पर्सनल लाइफ में भी ये सब पहनना बहुत पसंद करती हूँ, पर मुझे नहीं पता था मैं ऐसे यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है. तो ये मैं पर्सनल लाइफ में कर चुकी हूँ एक फैमिली के वेडिंग में, आई डिडंट नो आई विल डू इट ऑन स्क्रीन, और इसलिए आई एम वेरी एक्साइटेड. आपको जब ऑफर आया डाकनी बनने का तो किस तरह का रिएक्शन था आपका? बहुत खुश हुई मैं, आई वॉज वेरी थ्रिल्ड. मतलब ऐसे ऐसे किसी ने नहीं बोला डाकनी बनना है आपको, मुझे स्टोरी नरेट की गई और उसमें जिस खूबसूरती से चंद्रलेखा को यू नो उसकी जो जिस तरह से उसे डिस्क्राइब किया गया वो अपने आप में इतना खूबसूरत है. आई थिंक इट्स अ ड्रीम फॉर एवरी एक्टर टू प्ले रोल्स लाइक दिस. एक एक्टर अपने आप में ना हमेशा अपनी जो लिमिटेशंस हैं उसे एक्सप्लोर करते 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 ना अपनी सीमाएं बढ़ाते जाता है. सीमाएं बढ़ा, जैसा मैंने कहा कि मैं अपना डार्क साइड एक्सप्लोर कर रही हूँ, तो एक्सप्लोर करने का मतलब ये नहीं कि मैं डार्क हूँ, एक्सप्लोर कर रही हूँ कि अच्छा चंद्रलेखा थिंग्स लाइक दिस, हाउ डज रिद्धिमा थिंक. तो यू नो यू गेट इनटू दिस इंट्यूटिव स्टेट जहाँ आप अपने आप को एक्सप्लोर कर रहे हो कि अच्छा ऐसा भी होता है, अच्छा ऐसा भी होता है, तो आप बहुत सारी चीज़ें मेडिटेटिव तरीके से समझते हो और बेहतर करते हो, क्योंकि आपके वो जो दायरे हैं एज एन एक्टर वो भी खुलने लगते हैं. तो मुझे नहीं लगता एक एक्टर की कोई उम्र है कि अगर आप यहाँ और इन सीमाओं को तोड़ने के लिए तैयार हो लर्न करके सीख के, तो फिर आप आजीवन चलाते जाओ गोली बंदूक के किरदारों की, मेरा मतलब है. आई होप यू गॉट योर आंसर. आपसे जानना चाहूंगा हिरन मारने की ट्रेनिंग किसके लिए, मतलब आपने मैंने ट्रेनिंग पहले तो भाई ये हिरन VFX का था. हिरन मारने की ट्रेनिंग मैंने कहीं से नहीं ली है और हम इसके सख्त खिलाफ हैं कोई भी जानवर को मारने के. तो द थिंग इज तीर चलाने की ट्रेनिंग तीर मारना है, वो तो बहुत शो में मार चुका हूँ ब्रो, बहुत सारे शो में मार चुका हूँ. तो वो ट्रेनिंग का मैंने आपको बताया ना कि एक्टर की लाइफ में बहुत सारी चीज़ों की ट्रेनिंग होती है. डांस हो, चाहे वो डांस हो गया, फैबुलसली टैलेंटेड पर्सन, बट मतलब ये जैसे हॉर्स राइडिंग में जयपुर में पोलो खेलता था तो हॉर्स राइडिंग आती है, सारी चीजें आना मतलब नहीं, शॉर्ट फाइटिंग, स्टिक फाइटिंग, ताई ची, बहुत एक्टर्स नहीं सीखते, बट ही इज एब्सोल्युटली वंडरफुल एट दीज थिंग्स. हम ये बोलना चाहेंगे कि यार हमने बड़ी मेहनत के साथ, हम सब ने बड़ी मेहनत के साथ एक शो लेकर के आ रहे हैं और काफ़ी अच्छा शो है जो शिमारो उमंग पर आ रहा है प्लेटफॉर्म भी. इनके सारे मतलब पूरा कंटेंट ही इतना बढ़िया है, मतलब दे आर डूइंग वेरी वेरी गुड. या सो हमारा इतना बढ़िया शो लेकर के आ रहे हैं तो हम ये चाहेंगे कि हम सब जो मेहनत कर रहे हैं वो आप सब 20 नवंबर को शिमारो उमंग पर 8:30 बजे देखें, मंडे टू सैटरडे. राजमहल है और काफ़ी अच्छा लगेगा आपको, इसमें सब कुछ मिलेगा, क्योंकि एक नॉर्मल शो में आपको सास बहू ड्रामा हस्बैंड वाइफ का मिल, लेकिन इसमें आपको वो भी मिलेगा, सास बहू ऊपर से चुड़ैल डायन हॉरर लव एवरीथिंग. सो या इट्स अ कंप्लीट पैकेज है. राजमहल इज एंटरटेनमेंट और हम सब बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत इसमें अपनी जान लगा रहे हैं. हम सब चाहते हैं कि हम अपना इतना 100% ही 200% दें कि ऑडियंस देखने पर मजबूर हो जाए. तो हम यही प्रार्थना करते हैं कि आप सब डेफिनेटली 28 को स्विच ऑन करें, क्योंकि शिमारो उमंग पे बहुत ही अमेजिंग कॉन्टेंट है, बहुत ही अच्छे शोज़ ला रहे हैं. अगर लोगों को नहीं पता है तो लोगों तक पहुंचाने का काम आप लोगों का है, तो प्लीज़ बताइए लोगों को कि शिमारो उमंग इज़ वन चैनल जहाँ पे बहुत अच्छा कंटेंट आ रहा है. तो प्लीज़ इस पे देखिए और एक बार देखना शुरू करेंगे तो फिर ग्रिपिंग हो जाएगा, फिर आप रोज़ देखिए. बताना चाहोगे? नहीं, अरे मतलब पहले ही सब चाहिए, मतलब डेजर्ट पहले खाना है आपको?
मेन स्टेटस से शुरू करो। भाई प्लीज फटाफट दो क्वेश्चन कर साथ में। एक मिनट थोड़ा पीछे ना यार, पीछे जाऊँ। नहीं नहीं आपने आपको थैंक यू सर। साथ में आजे मैम। हेलो चलो हेलो ओके मेरा कोई ये ठीक कर देगा? कोई है इधर? सॉरी आप क्या कर रहे हो? कोई है इधर? वो कुछ जस्ट पुल इट स्ट्रेट। कोई नहीं है? ओके मेकअप दादा। मैम यहाँ से कर रहे हो? ठीक है पिक्चर्स ले रहे हो? वीडियो नहीं वीडियो वीडियो अभी एक्शन और ऊपर और ऊपर डाकनी आ गई। Thank you for coming. Thank you. And please do spread the word. Thank you. Yeah. अच्छा यार। हाँ हाँ। Roll roll. Sir, राजमहल आया है। राजमहल। Well, शिमारो का एक नया शो आया है राजमहल। जी इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आपने अगर प्रोमो देखा? मैंने प्रोमो देखा मुझे बड़ा अच्छा लगा। ये जो इस तरह के जो फैंटेसीज थ्रिलर ये होते हैं जनता को बड़े पसंद आते हैं और इसका प्रोमो भी बड़ा कमाल का है। बड़ी मेहनत की है पूरी टीम ने। प्रोमो देखते ही पहली बार में मैंने कहा ये बड़ा अच्छा बन रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है ये। और ये राज महल है तो इसमें एक राज छिपा हुआ है तो जनता राज देखेगी, राज जानने की कोशिश करेगी तो उन्हें अच्छा लगेगा। तो मुझे लगता है दिस गोइंग टू डू वेल। सर आपका तारक मेहता लोगों को काफ़ी पसंद है, बहुत पसंद है, खास करके मुझे भी पसंद है। मैं बचपन से उस शो को देखते आ रहा हूँ तो उसके बारे में क्या कुछ कहना चाहोगे आप? तो आपने कह ही दिया, आपके सवाल में जवाब है। साथ ही शिवारो का जो एक है शो सभी इसकी बहुत तारीफ करते हैं। शुक्रिया। क्या कहना चाहेंगे? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि वाह भाई वाह, यू नो इट्स अ डेली नॉन फिक्शन सातों दिन और देश भर की प्रतिभाओं को मंच देना, ये बहुत बड़ा काम कर रहा है शिमारो इस प्लेटफॉर्म पे। आप यकीन मानिए हार्टलैंड में इस कदर प्यार है शो के लिए और चूँकि हिंदी कविता और शायरी हमारे देश की जड़ों में तो उसके लिए वैसे ही बड़ा प्यार है। लेकिन ऑन टेलीविजन जिस तरह का प्यार हमें मिला है, मतलब 150 और आई डोंट नो कितने एपिसोड्स हम कर चुके हैं और करते रहेंगे आगे, और जैसा रोज़ देश की नई नई प्रतिभाएँ आती है और जिस तरह से मोहब्बतें मिल रही है तो मुझे लगा कि हमने एक बहुत ठीक काम किया। शिमारो ने एक बहुत बढ़िया शो दिया है जनता को और उसके लिए मैं शिमारो का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि मैं हिंदी कविता का जो कुछ हूँ हिंदी कविता की वजह से हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और जब आप सही दिशा में काम करते हैं उसका परिणाम सही मिलता है तो इस सबसे ज़्यादा खुशी होती है। तो आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट और देश जिस तरह से रोज़ रात वाह भाई वाह देख रहा है, मैं देश की जनता का शुक्रगुजार हूँ। देखिए कुछ के तो मैं दे पाता हूँ तो ज़रूर देता हूँ लेकिन ये कोशिश ज़रूर करता हूँ कि पढ़ने की कोशिश ज़रूर करता हूँ। जैसे जैसे मोबाइल में फ़्लाइट्स के बीच में जब मैं ट्रैवल बहुत करता हूँ चूँकि मैं तो समय जब वक्त मिलता है तो उसमें पढ़ लेता हूँ, कुछ को जवाब दे भी पाता हूँ। तो उसमें होता है एक दो को जवाब दे दो बाकी को न दो तो उनको बड़ी निराशा होती है कि हमें सर ने जवाब नहीं दिया, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ कोई बेहद ज़रूरी हो तो जवाब ज़रूर देता हूँ। और उनका प्यार, उनकी मोहब्बत, उनका खलूस मेरे सर आँखों पर, जिस तरह का प्यार इस देश ने मुझे दिया है मैं यकीन मानिए बहुत आई फील सो हम्बल्ड। जी वो ये भी जानना चाहेंगे कि अगर कोई नया शो आता है या फिर कोई नया किरदार मिलता है तो क्या वो जल्दी आपको देखेंगे? देखिए ऐसा है, मैंने ज़िंदगी में जो भी काम किया कभी तय करके कुछ नहीं किया, प्लान करके कुछ नहीं किया, सोच के नहीं किया, जो खुदा कराता गया वैसा करता चला गया।
अभी वाह वाह कर रहा हूँ। और देखिए, करना तो काम है ही निश्चित तौर पर, जब कोई आएगा ऐसा किरदार तो आपके सामने आ ही जाएगा। सर, OTT का जमाना आ गया, लोग काफ़ी वेब सीरीज भी आ रही है इस समय, तो आपका कुछ नया वेब सीरीज आ रहा है? देखिए, वेब सीरीज़ के ऑफर्स बहुत हैं और खूब आते भी रहे हैं और पहले भी आते रहे, लेकिन हर बार कुछ ना कुछ किसी कंस्ट्रेंट की वजह से मैं नहीं कर पाया, क्योंकि वो डेट्स एक साथ चाहिए। आप जानते हैं ये सातों दिन मेरा शो है, ऑल 30 डेज, तो इसके शूट के लिए भी वक्त चाहिए होता है, तो कुछ कारणों से मैं नहीं कर पाया। लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग अभी कुछ एक ऐसा है जिसके लिए शायद मैं वक्त निकालूंगा। बस इसी तरह से हमें प्यार देते रहिए, शोज देखते रहिए, और हर शो को देखने के बाद कहते रहिए वाह भाई वाह। शुक्रिया। हो गया, थैंक यू।